Imagine a place so sacred that God himself declared it a sanctuary. Makkah. A city literally carved from the mountains. For Muslims, the most holy place on earth. A place so revered that a non-Muslim is forbidden to even set foot in it. At the center of Makkah is the Haram. And at the center of the Haram is the Kaaba. This is the source. Assalamu alaikum. Saheb Zada, Nasrullah, Muhammad Hussain Saheb. Kaise hain aap sab? Theek hain? Meer Mujib Kurejo, welcome. Makkah ke aasmaan pe intihai khoobsurat chaand. Aaj chaand ki 15 tareekh hai. Takriban pura chaand aapko nazar aa raha hoga. MashaAllah. मैंने कहा हरम से भी लाइव लेते हैं तो अब नमाज़े शाह पढ़ ली है, अब फजर तक बिल्कुल फ्री हूँ और आज ताज़ा दम भी हूँ। मैंने कहा आपको मक्का शहर की थोड़ी सी सैर करवा दें। ये देखिए खजूर के दरख्त और पीछे पहाड़ देखें और ऊंची ऊंची इमारतें, होटल्स। और ये देखिए लोग किस तरीके से सोए हुए हैं। وضعت لغات الكون تنشر قيمة للحب للإسعاد. حجاج الكرام، یہ فری شٹل سروس ہے بسز کی، یہ آپ کے سامنے میٹرو بسز کھڑی ہوئی ہیں، ان میں سے اگر 10 بسیں ہوتی ہیں تو 8 فری ہوتی ہیں جو حرم تک آپ کو ہوٹل سے پک اینڈ ڈراپ کرتی ہیں، اور 2 جو بسز ہوتی ہیں وہ پیڈ ہوتی ہیں، 2 ریال آپ لیتے ہیں۔ میں تھوڑا سا آج ایک دوست سے ملنے آیا ہوں اور اس وقت میں اجیاد روڈ کے اوپر ہوں، آپ کو تھوڑا سا نقشہ آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ کنگ عبدالعزیز روڈ ہے، یہ ٹنل ہے۔ سیدھا یہ حرم جاتی ہے اور اس کی جو لینتھ ہے 1220 میٹر، تو یہاں سے اگر میں پیدل جاؤں تو مجھے حرم تک 15 منٹ لگتے ہیں، اور اگر میں گاڑی پہ جاؤں یا میٹرو پہ جاؤں تو 3 منٹ لگتے ہیں۔ یہاں سے یہ سیدھی حرم کے سامنے جا کے کھلتی ہے۔ یہ اوپر دیکھیے، یہ پہاڑ آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ اجیاد ڈسٹرکٹ، جس طریقے سے مکہ شہر ہے اس کا یہ ڈسٹرکٹ ہے اجیاد، یہ لکھا ہوا ہوگا آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ میں سب دوستوں کو وعلیکم السلام کہتا ہوں، میں اگر کمنٹس کسی کے نہیں پڑھ سکا تو سب کو میں وعلیکم السلام کہتا ہوں۔ مکہ شہر کی گلیوں سے، سڑکوں سے میں آپ کے ساتھ لائیو ہوں۔ وہ شہر جو رحمت کا، مغفرت کا اور ہمارے سب مسلمانوں کا سب سے مقدس ترین شہر ہے، مقدس ترین مقام ہے۔ تو آج آپ مکہ شہر کی یہ سڑکیں، یہ گلیاں یہ دیکھ رہے ہیں، اور جو فضا میں جو آسودگی ہے، جو راحت ہے، اس کا تو میں بتا نہیں سکتا، کیونکہ خواہش ہوتی ہے کہ مکے جائیں، مدینہ شہر جائیں، مدینہ منورہ، اور سامنے دیکھیں چاند کا کتنا خوبصورت منظر ہے۔ سکرین شاٹ آپ بنا لیں، مکے میں انتہائی خوبصورت چاند مکے کے آسمان کے اوپر، یہ دیکھیں جی، اس کا سکرین شاٹ تو بنتا ہے۔ شیخ فردوس، یو آر فرام انڈین اکوپائڈ کشمیر، ویلکم ٹو آور پیج۔ آصف ظہیر صاحب، مری ویدر سے کون لائیو ہے؟ مکہ سے
मरी वेदर से मैं लाइव हूँ, पाकिस्तान टूरिज्म वेदर से भी मैं लाइव हूँ और अपने पेज से भी मैं लाइव हूँ। तो इस खूबसूरत चांद का, मक्कतुल मुकरमा के खूबसूरत चांद जो आसमान पे अपनी रोशनी बिखेर रहा है, इसका स्क्रीनशॉट जिसने भी बनाना है बना ले, हमें सेंड करें, मैं इसको शेयर करूँगा। बहुत प्यारा मंजर है। और ये देखिए 3-star 5-star होटल्स यहाँ पे। You're watching live streaming from मक्का मुकरमा सऊदी अरेबिया। और ये रास्ता सीधा हरम की तरफ जाता है, ये टनल। और खजूर के दरख्त देखें माशाल्लाह खूबसूरत। सुभान अल्लाह, मेरा मक्का, हम सब का मक्का। अल्लाह ताला आप सबको मक्का शहर, मदीना मुनव्वरा शहर, हरम पाक, मस्जिद नबवी की ज़ियारत नसीब फरमाए। ये देखें यहाँ पे बस जिस पोजीशन में बैठ जाएं, कोई रोक टोक नहीं है। ये एक अंडर पास है क्योंकि ये बहुत मसरूफ़ रोड है। आपके सामने ये अंडर पास है ज़ायरीन के लिए और यहाँ के इलाके के लिए। ये देखें ये छोटी छोटी शॉप्स हैं, ये औरतें यहाँ पे सेल करती हैं। गरीब ज़्यादातर इनका अफ्रीकी ममालिक से ताल्लुक़ होता है और जो गैर कानूनी तौर पे बग़ैर वीज़े के होती हैं यहाँ पे। ये देखें इन्होंने शॉप्स बनाई हुई हैं अपनी, अरबी कंदूरा ये बेच रही हैं, जो अरबी ड्रेस है ये देखिए, और सेल कर रही हैं ये मेहनत कश ख़वातीन, जिस तरीके से इस्लामी दौर में भी पहले होता था, ख़वातीन मेहनत करती हैं यहाँ पे। ये देखिए ये मनाजिर देखें, ये बाज़ार है। इलीगल इसको कह सकते हैं, इसकी इजाज़त नहीं है। जब पुलिस वाले आते हैं ये भाग जाती हैं अपना सामान लपेट के। तो ये देखिए मक्का शहर के बरह रास्त मनाजिर, और ये सब लेडीज़ बैठी हुई हैं, इन्होंने अपनी शॉप्स बनाई हुई हैं, बस कपड़ा बिछाया और स्कार्फ, एहराम, अरबी ड्रेस, कंदूरा, सर के रुमाल, टोपियाँ, तस्बीह, ये सब बहुत सस्ती मिल जाती हैं, बहुत सस्ती। ये देखिए, ये देखिए, ये सब जो शॉपकीपर्स हैं ये सब ख्वातीन हैं। ये देखिए सूरत, सूरतें लिखी हुई, कुल शरीफ लिखे हुए, ये सेल कर रहा है भाई। और ये बेच रही हैं मिसवाक, इसमें ये तस्बीह होगी, सॉक्स हो गए, दुपट्टे, स्कार्फ, अरेबिक रुमाल। तो ये काइंडली शेयर कर दें ताकि बहुत सारे लोगों को मक्का मुकरमा शहर की ये मनाजिर भी देखने को मिल जाए, कुछ आइडिया हो जाए, कल को जब आएँ तो वो भी ये मनाजिर देखेंगे। ये ख्वातीन सेल कर रही हैं यहाँ पे, ना ये रेंट देना है ना कुछ, और अच्छा खासा माशाल्लाह कमा जाती हैं। लेकिन ये अफ्रीकी जो गरीब ममालिक हैं ये वहाँ के लोग हैं ज़्यादातर, इसमें सूडान, इरिटेरिया और इजिप्ट, इसके साथ यमन, वहाँ के लोग। ये इन्होंने छोटी सी बाजार, फुटपाथ बाजार समझ लें बनाई हुई है। और ये बुलंदो बाला मक्का शहर की इमारतें, ये देखिए साइन बोर्ड, दुआ लिखी हुई, अल्लाह ताला हमें दोज़ख की आग से निजात दिलाए। ये मेट्रो चल रही है, फ्री मेट्रो है, मुख्तलिफ रूट्स हैं इनके, और वहाँ से बैठ के अब आराम से मक्का पहुँच जाएँ मुफ्त में, कोई पैसे चार्ज नहीं होते। कुछ बसेस पेड होती हैं, यानी 10 में से 8 बसें फ्री और 2 बसें पेड। और ये उनका पूरा स्टेशन बना हुआ है हज के ऊपर, और रमज़ान शरीफ में बहुत रश होता है, लाइंस लगी होती हैं लंबी लंबी। तो ये मेट्रो सिस्टम है जो फ्री हरम के लिए शटल सर्विस चलती है। एक बार फिर हमारे सामने चांद, माशाल्लाह सुभान अल्लाह खूबसूरत चांद। ये एक सामने होटल नज़र आ रहा है, 5-star होटल, उसका हेलीपैड डायरेक्ट हेलीकॉप्टर के ज़रिए आके लैंड करें यहाँ पे।
और अपने होटल में चले जाएं। ये देखिए यहाँ पे सिग्नल का कोई इंतजाम नहीं है, कम से कम यहाँ पे एस्केलेटर लगा देने चाहिए ताकि हजाज कराम जो गुजर सकें उनके लिए, लेकिन यह है कि रास्ता लेना पड़ता है, रुकते नहीं है यहाँ के लोग, बिल्कुल चढ़ जाते हैं, बिल्कुल नहीं रुकते, कोई सब्र नहीं है जिस तरीके से पाकिस्तान में होता है। ये देखें बस जो बंदा नीचे आ जाए आ जाए, सिक्योरिटी नहीं है यहाँ पे किसी भी हाजी को, ये इनका गलत निज़ाम है। कम से कम यहाँ पे एक ब्रिज बना दें क्रॉसिंग के लिए। आज मक्के शहर को देख लें, ये 5-star होटल है जी, फंदक क्रिस्टलात असील। चले जी हम भी ये रोड क्रॉस कर रहे हैं, इतना ट्रैफिक है। ये देखिए जी मक्का शहर, इलाफ बाका होटल सामने 5-star होटल है। इस रोड पे तकरीबन 5-star और 3-star होटल हैं, 4-star इससे कम कोई होटल भी नहीं है। नाद खान, तनवीर इकबाल साहब, खुश आमदेद, सोनिया खान वेलकम। अब आपके साथ थोड़ी सी गपशप करते हैं जी। मक्का शहर, ये मसरूफ शहरा वो देखिए आप, नो टेंशन। कौन सी जगह है ये? मक्का की अजियाद रोड, ऐशा सदीका जी, ये लाहौर की ट्रैफिक भी मात दी गए बिल्कुल। यहाँ पे ये चीज़ मैंने देखी है कि यहाँ पे एहसास नहीं है पैदल चलने वालों का, बस ये चढ़ाना फर्ज समझते हैं जो मकामी लोग हैं, सख्त लोग हैं। आपको मालूम है कि मक्का के लोग शुरू से ही सख्त हैं, मदीना के लोग बहुत मीठे, इसीलिए तो हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना शहर को चुना, क्योंकि मक्का के शहर में आप खुद देखें उनके सगे चचा भी उनके दुश्मन थे, और वही सख्ती, वही करख्ती, वही अकड़पन, रूढ़पन आज तक मक्का के शहर में, मक्का के बासियों में मौजूद है, जो ख़त्म नहीं हुआ। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि इस कौम में देखें सरदार ओलंबिया पैदा हुए हैं, और इसी कौम में पैदा होना था ताकि अल्लाह ताला और हम लोग यानी जान सकें कि इतनी सख्त कौम में से भी मैं नबी पैदा कर सकता हूँ जो रहमत आलमीन है। मदीने के शहर में जिस वक्त जाएँ, यकीन करें मदीने के शहर के जो बासी हैं वो इतना प्यार से मिलते हैं, इतनी मोहब्बत से मिलते हैं, मैं कहता हूँ कि जिसका अंदाज़ा ही नहीं। लेकिन मक्का के लोग उतनी तेज़ी से, उतनी करखदगी से, और वो कहते हैं कि मोहब्बत नाम की चीज़ इन लोगों में बिल्कुल भी नहीं है। दानियाल इजहार साहब, आपकी फैमिली, आपकी अल्लाह ताला आपकी हर जायज़ हाजत और ख्वाहिशात पूरी फरमाए। नो टेंशन, मैं हरम में कब जाऊंगा? आप मरी वेदर सर्च करें, पाकिस्तान टूरिज्म वेदर सर्च करें, वहाँ पे हरम की तमाम आज की नमाज़ें लाइव मैंने स्ट्रीमिंग की है, और आप वो एंजॉय करें, देखें, बहुत खूबसूरत मनाजिर थे। मैं हरम से अभी वापस आ रहा हूँ, तो इंशाल्लाह ताला फजर में ही जाऊँगा। ये देखिए मक्का शहर के खूबसूरत मनाजिर, हर तरफ ज़ायरीन, हज्जाज उमरा करने के लिए जो आए हुए हैं। रजब का महीना है, माशाल्लाह बहुत रश है, आगे शुबान है इससे भी ज़्यादा रश हो जाएगा। फिर रमज़ान में तो यहाँ पे जगह ही नहीं होती, इंसानों का हजूम होता है तकरीबन 60 से 70 लाख, और बाज़ुकात 80 लाख भी इस बार उम्मीद है रमज़ान शरीफ में आएंगे, क्योंकि हरम की तोसी काफ़ी हद तक मुकम्मल हो चुकी है।
मताफ खुल गया है, ओपन हो गया है। ये देखें जी, कैफेटेरिया रसन और सामने पाकिस्तानी खानों का एक मरकज। ये देखिए जी, ये लिखा हुआ है पाकिस्तानी खानों का मरकज, लेकिन ये पाकिस्तानी नहीं होंगे, ये बंगाली होंगे। ये सिर्फ पाकिस्तान का नाम यूज़ करते हैं। बहुत कम पाकिस्तानी लोग अब मक्का और मदीना में रह गए, वो यहाँ से मूव हो गए। यहाँ के कानून बहुत सख्त हो गए हैं, माली हालात सऊदी अरब के बहुत सख्त ख़राब हो गए हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तानी हजरात छोड़ चुके हैं। और इस वक्त जो भी छोड़ा है बंगाली, क्योंकि बंगाली हर चीज़ करने को तैयार होते हैं। तो ये देखिए, लिखा हुआ है पाकिस्तानी खानों का मरकज़, लेकिन इसके अंदर बंगाली ही होंगे। इकबाल खोकर, नो टॉलरेंस इन मक्का पीपल बिसाइड मदीना सिटीजन। बिल्कुल मोहम्मद अवैस, हर किसी की अपनी चॉइस है, लेकिन मदीना मुनव्वरा में बहुत बहुत मोहब्बत, बहुत अमन पसंद लोगों का शहर है। मक्का के लोग मेरी नज़र में बहुत सख्त हैं, बहुत कराखते हैं। असल में इनको मालूम है कि सब ने आना है यहाँ पे, सब ने उम्रे के लिए और हज के लिए आना है और मक्के में आना है। अल्लाह ताला इनको रिज़्क दे रहा है घर बैठे हुए, इस वजह से इनके मिजाज में नरमी नहीं है। इनको पता है हर किसी की मजबूरी है, इन्होंने होटलों के रेंट भी भराए हुए हैं, हर चीज़ महंगी की हुई है। उनको मालूम है कि आना है सब लोगों ने, तो एक किस्म से ये मजबूरी का फ़ायदा उठा रहे हैं ये लोग। वो जो कहते हैं ना कि इसार और हमदर्दी, वो ख़त्म हो गई यहाँ में अब बिल्कुल भी। जी हुसैन साहब, शहर मदीना, शहर हबीब, शहर मदीना, इंशाल्लाह ताला आपको वहाँ से भी लाइव दिखाएंगे। मदीने का टेम्परेचर भी कम होता है, मौसम बहुत अच्छा होता है। जिस तरीके से पाकिस्तान में शदीद सर्दी पड़ती है, मदीने में सर्दियों में शदीद तरीन सर्दी पड़ती है। और गर्मियों में मक्का की नस्बत, मक्का आपको मालूम है अल्लाह का जलाल भी है, इस वजह से यहाँ पे दर्जा हरारत ज़्यादा रहता है। लेकिन आज मैं ये कह सकता हूँ कि इस हफ्ते में भी इस्लामाबाद का दर्जा हरारत मक्के से ज़्यादा है। पाकिस्तान में हीट वेव है, मक्के में आज मैक्सिमम 33 सेंटीग्रेड था और इस्लामाबाद में 35-36। तो मक्के का दर्जा हरारत इस वक्त भी इस्लामाबाद से कम है। माशाल्लाह खुशगवार मौसम है, आपको थोड़ा सा विज़िट कराते हैं। ये गौर बाज़ार, ये जमजम के लिए केन रखे हुए हैं, 10 लीटर जमजम आप वापस लेके जा सकते हैं। ये 20 लीटर के भी केन रखे हुए हैं। मोहम्मद अवैस साहब, आप अभी आए उमरा करके, आपको मक्का वालों ने मोहब्बत दी है माशाल्लाह। अल्लाह ताला हर किसी को नसीब करे। जी आपने बिल्कुल सही कहा कि अरब पैसा देखता है। मोहम्मद दानिश खान, थैंक यू सो मच, खैर मुबारक। ये देखिए मक्का की बाजारें, जाए नमाजें ये रखी हुई हैं। ये कितने का है? 20 रियाल का। और ये 30 रियाल का। ये देखें जी क्वालिटी वाइज, ये जाए नमाजें हैं सॉफ्ट, ये 20 रियाल की, तकरीबन पाकिस्तानी 600 और ये तकरीबन पाकिस्तानी 900 रुपए की है। और ये कितने की है? 10 रियाल की। ये 10 रियाल की भी जाए नमाज हैं, लेकिन इनकी क्वालिटी डाउन है। और ये अच्छी क्वालिटी की हैं। और ये बैग्स, जमजम, बच्चों के खिलौने। जी अब्दुल वाहिद, थैंक यू सो मच, बहुत प्यारी जगह है मक्का। मक्का प्यारा नहीं होगा तो फिर कौन सा होगा। ये ब्लैंकेट पड़े हुए हैं, ब्रीफ केसेस। और ये देखें, ये शूज़ सस्ती हैं, 10-10 रियाल की, 300 रुपए की शूज़ यहाँ मिल जाती हैं माशाल्लाह। आइसक्रीम हाउस, सुपरमार्केट, शहर खैर। ये मक्का के बाजार आप देख रहे हैं माशाल्लाह। एक 5-स्टार होटल है सामा, तकरीबन 20 फ्लोर होंगे इसके आई थिंक।
أحيا أنا صنعة أوجدتها يا باري एक सेकेंड जी होल्ड कीजिएगा मेरी कॉल आ गई वालेकुम अस्सलाम जी मैं पहुंच गया आई थिंक आपके होटल के बाहर ही हूँ बंदक समाल जियाफा यस आपके होटल के बाहर ही हूँ रूम नंबर कौन सा आपको ओके थैंक यू जी व्यूअर्स मैं जिनसे मिलने आया था मेरे दोस्त हैं इस्लामाबाद से उनका ताल्लुक है तो वो यहाँ पे उम्र पे आए हुए थे मैं आप सबसे ज़्यादा चाहता हूँ चले थोड़ा सा आपको दिखा देते हैं मज़ीद दिखा देते हैं फिर मैं आपसे ज़्यादा चाहूँगा क्योंकि मैं अपनी डेस्टिनेशन पे पहुँच चुका हूँ ये देखिए मक्का के बाज़ार अबाए जा नमाजें और टोपियाँ बदकिस्मती की बात है कि ये मरहबा How much? هذا توريا هذا كم؟ هذا خمسة خمسة رسالة التغيير كل خمسة؟ وضعت عشرين عشرة شكرا هذا كدورة؟ هذا كم؟ خمسة عشرين ये है जी पचास पचास रियाल की नूर अहमद वजीर साहब थैंक यू सो मच ये देखिए जी एक मानो बिली और ये केन पड़े हुए हैं जमजम के इसकी कीमत भी पूछते हैं कि क्या है हादा कम हादा कम खमसा ये जी पाँच रियाल का है खाली कैन हाजा ये देखें जी ये कैन आप सबको लेना पड़ेगा जो भी उम्र पे आएंगे जो भी उम्र ज़हरीन आएंगे तो ये चीज़ें आपको लेनी पड़ेंगी तो ये पाँच से पंद्रह रियाल तक ये कैन आपको मिल सकते हैं और ये देखें ये ट्रक आ रहा है माशाल्लाह बिजनेस जिसका भी यहाँ पे सेटल्ड है वो करोड़ों में खेल रहा है क्योंकि सब हजाज कराम ने आना है और सब ने ये चीज़ें ख़रीदनी है ये जमजम के केन ये उतर रहे हैं ये सब ने ख़रीदने हैं क्योंकि हमारे लिए सबसे कीमती यही चीज़ होती है जब हम वापस जाते हैं उम्रा करके या हज करके यकीन करें मैं अपने लगेज की परवाह नहीं करता मैं कहता हूँ गुम हो जाए लेकिन जमजम का जो केन है वो गुम ना हो क्योंकि ये हम आप लोगों के लिए अपने दोस्तों के लिए रिश्तेदार के लिए सबके लिए खजूर और जमजम लाते हैं क्योंकि जमजम बहुत मुबारक पानी है दुनिया में ऐसा पानी है ही नहीं तो उसकी ज़्यादा केयर करनी पड़ती है और उसके से जो रिलेटेड बिजनेस है वो आप देख रहे हैं कि जमजम के केन ये जा रहे हैं और सब ने लेने हैं ये माशाल्लाह एक और शॉप देखी है मक्का की तस्बियाँ पूरा पैकेट पड़ा हुआ है तस्बियों का आधा कम अशरा ये दस रियाल की ये तकरीबन आई थिंक मेड इन इंडिया लिखा हुआ है और एक दर्जन तस्बीह इसमें है दस रियाल की यानी 300 रुपए की ये हाजी हजरात बहुत चल चल के थक जाते हैं तो ये मसाज करीम ज़रूरी है क्योंकि इबादतें कर कर के तो पाँव दुखते हैं मसल पेन करते हैं तो ये मसाज क्रीम भी ज़रूरी है लेना और ये देखिए ये एक जड़ी बूटी है आधा कम कम सर ये पाँच हज़ार ये क्या है अच्छा ये खुशबू है जी कोई मक्का शहर से आप लाइव हैं सोजल मलिक आपके साथ इंटरनेट के लिए मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूँगी बहुत सारे मैं मेरी तो दुआ यही कि अल्लाह ताला आप सब व्यूवर को जो भी मेरे साथ इस वक्त लाइव स्ट्रीमिंग के शरीक हैं देख रहे हैं आप सबको हज और उम्रा की सादत नसीब हो तो मोबाइल नेटवर्क के लिए आपको वीज़े की कापी देनी लाजमी है बायोमेट्रिक होगा और एक वीज़े के ऊपर एक सिम इशू होती है और इंटरनेट बहुत महंगा है
آپ کو 25 ریال میں صرف 700 MB ملیں گے، 19 ریال میں 700 MB، یعنی 750 روپے میں پاکستان کے 700 MB آپ کو ملیں گے۔ اور جو سب سے اچھا نیٹ ورک ہے وہ STC ہے، سعودی جو ایتصالات ٹیلی کام کمپنی ہے، اس کے بعد موبائلی نیٹ ورک ہے، زین ہے، لبارا ہے، نیو کمپنی لبارا آئی ہے۔ تو آپ نے اگر ڈیٹا سم یوز کرنی ہے تو 10 GB جو سم ہے وہ آپ کو 110 درہم میں، ریال میں ملے گی، 110 ریال، یعنی پاکستانی 3030 روپے میں آپ کو مل سکتی ہے ڈیٹا سم۔ وہ صرف ڈیٹا کے لیے ہوگی، اس پہ کالنگ فیسلٹی نہیں ہوگی، اور ایکسپائر ہو جائے گی۔ عمرہ پیکیج بھی ہیں یہاں پہ، تو ایک سم آپ کو مل سکتی ہے۔ آپ ایسا کریں کہ جو ڈیٹا اور کالنگ سم ہو وہ لے لیں، ڈیٹا ریچارج کر لیں، وہ تھوڑا سا مہنگا پڑتا ہے۔ میں نے ابھی یہاں پہ معلوم کیا ہے اور ایک سم لی ہے، وہ 3 مہینے کی ہے، اس میں مجھے 450 GB انہوں نے دیا ہے، اور وہ 450 ریال کی، تو 3 مہینے کے لیے بھی پیکیج ہے، مہینے کا بھی ہے، اس کے بعد آپ کی سم آٹومیٹکلی ایکسپائر ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ لیکن یہ ہے کہ جو سب سے بیسٹ نیٹ ورک ہے مکہ اور سعودی عربیہ میں وہ STC ہے، اس کے بعد موبائلی اور پھر زین۔ تو انٹرنیٹ کافی مہنگا ہے، ویزے کے اوپر، بایو میٹرک کے اوپر ایک سم آپ کو ایشو ہوگی، ایک سے زیادہ نہیں۔ شاپنگ مال ہے جی، لولت الخلیج بہت بڑا مال ہے، جسام دیر گجر صاحب، وعلیکم السلام۔ چلیں جی، میں ویورس کے کمنٹس آپ ریڈ کر لوں۔ میں سب کو خوش آمدید کہتا ہوں، جن جن دوستوں کو میں اسلام کا جواب نہیں دے سکتا، سب کو وعلیکم السلام ایک بار پھر سے۔ آپ لائیو دیکھ رہے ہیں، میں ہوں سوجل ملک، مکہ مکرمہ سے میں آپ کے ساتھ لائیو، اجیاد روڈ کے اوپر میں موجود ہوں اس وقت۔ حذیفہ شیخ، اسحاق احمد، جسام دین گجر صاحب، ویلکم کرتا ہوں آپ کو۔ آصف ظہیر صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ یہ سامنے دیکھیے جی، مینا، مینا یہاں پہ حج، مینا اور عرفات کا نام آپ نے سنا ہوگا، تو یہ سیدھی روڈ مینا کی طرف جاتی ہے، شہر اس کو خیمہ بھی کہتے ہیں، خیموں کا شہر، ٹینٹ سٹی، دنیا کا سب سے بڑا خیموں کا شہر ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ وہ میں آپ کو دکھاؤں گا، مینا بھی دکھاؤں گا آپ کو، عرفات کا میدان بھی دکھاؤں گا، میدان عشر، جہاں پہ ہم سب نے ایک بار پھر قیامت والے دن زندہ ہو کے اپنی اپنی قبروں سے اٹھ کے میدان عرفات پہنچنا ہے، وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا، مینا بھی دکھاؤں گا آپ کو۔ تو یہ مینا روڈ سیدھی جا رہی ہے، اور یہ سامنے جو یہ ٹنل آپ کو یہ گرین لائٹس نظر آ رہی ہیں، یہ سیدھی حرم جا رہی ہے۔ یہاں سے حرم شریف گاڑی کے اوپر 3 منٹ کی ڈرائیو، اور پیدل 10 سے 15 منٹ لگتے ہیں۔ اور یہ جو بسیز ہیں، یہ بسیز آ رہی ہیں مختلف ممالک سے عمرہ زائرین کو لے کے، یہ ہوٹلوں میں پک اینڈ ڈراپ، یہ سامنے ہوٹلز ہیں، یہ 5-star ہوٹل ہے، تو یہاں پہ پک اینڈ ڈراپ، یہ دیکھیں لگیج بھی رکھی ہوئی ہے۔ تو یہ اپنے اپنے ملکوں سے جو آئے ہیں، یہ ان کو بسیز کے ذریعے بائی روڈ جو آئے ہیں، یہ ان کو پک اینڈ ڈراپ کے لیے یہ بسیز یہاں پہ آئی ہوئی ہیں۔ اور یہ دیکھیں، ایک جس طریقے سے پاکستان میں ہوتا ہے کیری ڈبے، جس کی اوپن ہے، اس کے اوپر اس نے دکان لگائی ہوئی ہے، مختلف تحائف ہیں جو یہاں سے لے کے جاتے ہیں۔ یہ دیکھیے کپ بنے ہوئے ہیں، خانہ کعبہ، مدینہ، روزہ رسول پاک بنا ہوا ہے، حاضر کم 5 ریال 5، یہ 5 ریال کے یہ 3 کپ ہیں ماشاءاللہ، یہ تحفے تحائف جو یہاں سے لوگ کے حجاج اکرام جاتے ہیں، یہ تسبیح ہیں، مختلف کلر کی خوبصورت، یہ پرفیوم ہے، اور بچوں کے کھلونے، اور یہ سپر مارکیٹ ہے، آئس کریم مارکیٹ۔ تو یہ مکہ مکرمہ سے آپ میری لائیو سٹریمنگ دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ میں آپ کو سائن بورڈ دکھاتا ہوں روڈ کا،
ये देखिए जी, अलवाली उमल अलकुरा यूनिवर्सिटी अलतैफ अलहदा रोड और मीना काफ़ी मसरूफ़। ये जो सीधी रोड है ये बिल्कुल स्ट्रेट ये हरम पाक की तरफ जाती है, खाना काबा की तरफ। ये सामने ये हरम शरीफ की तरफ ये रोड जा रही है बैतुल्ला की तरफ। एक्सक्लूसिव लाइव स्ट्रीमिंग है मक्का मुकरमा से और मैं हूँ सोजल मलिक। इस शहर की हवा में भी सरूर है, यकीन करें कि बहुत मज़ा आता है मक्के शहर में और मदीना मुनव्वरा में घूमने का। जो लुत्फ़ यहाँ पे आता है सड़कों पे, वो दुनिया की किसी भी जगह पे भी नहीं आता। एक जहनी सुकून, एक रूहानी सुकून। एक दौर था जब हमारे सरदारुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत करके अपना शहर छोड़ना पड़ा, मक्का छोड़ना पड़ा, अल्लाह का घर छोड़ना पड़ा, मदीने तशरीफ़ ले गए। मदीने में ज़ारो कतार हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते थे, हर वक्त मक्का की ज़ियारत के लिए दुआ करते थे। और एक वो वक्त भी आया जब फातह मक्का बन के वो तशरीफ़ लाए, और वो क्या मंज़र होगा कि जो मक्का फातह करके आ रहा था उनका सर झुका हुआ था, सबके लिए आम माफ़ी का ऐलान किया, दारुल अमन मक्के को डिक्लेयर किया उन्होंने। ये वो शहर है। अल्लाह ताला आप सब मुसलमानों को मक्का की ज़ियारत नसीब फरमाए, मक्का मदीना मस्जिद नबी और बैतुल्ला की ज़ियारत नसीब फरमाए। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप सब मेरे साथ रहे, इस लाइव स्ट्रीमिंग को शेयर करें। मक्का का ये एक कोना, एक हिस्सा मैंने आपको लाइव दिखाया, मक्का के कुछ बाज़ार दिखाए आपको, तो आप मेरे सब साथ रहे। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सब की मगफरत करे, हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमाए, दोजख की आग से निजात दे, जन्नतुल फिरदौस में जगह अता करे। हमारे आबाओ अजदाद बुजुर्ग जो फौत हो गए हैं, अल्लाह ताला उनको बख्श दे, उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी कब्रों को बहिश्त का बाग बना दे, दोजख की आग से निजात दिलाए, जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको बार बार बैतुल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमाए, मस्जिद नबी की ज़ियारत नसीब फरमाए। हो सके तो दुआओं में मुझे याद रखिएगा, सिर्फ दुआओं में। इजाज़त चाहता हूँ, फी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़। وتضمه أملا كما حاجاتنا منا إليك نريد يا الله وضعت لغات الكون تنشر قيمة للحب للإسعاد للتغيير يا رب قربنا وباركنا لنعمل صالحا في يديك.